अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल निज़ामी ट्रैवल। तो दोस्तों, बहुत सारे दिनों के बाद, काफ़ी इंतज़ार के बाद ये व्लॉग में शूट कर रहा हूँ। और क्योंकि थोड़ी तबीयत बोझल होने की वजह से और मेरी आंखों में प्रॉब्लम हो गया, जब भी आप ये चश्मा मेरी आंखों पर देख रहे हैं, तो दोस्तों अभी मैं हूँ हुज़ूर ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह के चौखट के करीब ही हूँ। तो अभी मैं ये रात में मैं यहाँ पर उतरा अराउंड 12-1 बजे। ये रूम बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है। पिछली दफ़ा जब मैं आया था, आप जानते हैं, रमज़ान से पहले, तो हमने बहुत एक्सपेंसिव रूम लिया हुआ था, लेकिन ये रूम काफ़ी ठीक ठाक है और अच्छा भी है। एक रात गुजारने के लिए बहुत अच्छा था। तो रात हमने गुजार ली है। अब बस चंद घंटे और रहना है। तो घंटे क्या रहना है, अभी हम दरगाह पे जा रहे हैं। दरगाह से जाएंगे, फिर 2.5 दिन का जो झोपड़ा है वो और अना सागर वगैरह, फिर उसके बाद में इंशाल्लाह तारागढ़ जो पिछली दफ़ा मैं घूम करके गया था गाड़ी से, लेकिन अब इस दफ़ा हम पैदल जाएंगे इंशाल्लाह तबारक तआला, पहाड़ों के ज़रिया। वो चीज़ भी आपको देखने को मिलने वाली है। तो आप इस वीडियो में बने रहना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना। और अगर ये सफ़र मेरा आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी रहे ये हमारे दो साथी इधर, तो इंशाल्लाह इनके साथ में ये सफ़र हमारा कटने वाला है। तो दोस्तों, मैं ये सरकार मदीना गेस्ट हाउस में ठहरा हुआ था। तो काफ़ी ठीक ही ठाक है। ये कि आपको पर पर्सन 100 रुपये जो है पर दिन के में हैं और अच्छा खासा है। हमारा जो गेस्ट हाउस था ये दिल्ली गेट से सामने आप अंदर आएंगे तो इस तरफ है सरकार मदीना गेस्ट हाउस। इस गली में, ये गली आपको अना सागर लेके जाएगी। हम रुके हुए हैं इधर चाय पीने के लिए। चाय पी लेते हैं, फिर दयारे ख्वाजा गरीब नवाज़ में चलेंगे। ख्वाजा दो दरबार है आला तेरा, कभी महरूम नहीं मांगने वाला तेरा। और क्या महके कि मुअत्तर क्या महके कि मुअत्तर दिमाग़े आलम, तख्ते गुलशन फिरदौस है रोज़ा तेरा, तख्ते गुलशन फिरदौस है रोज़ा तेरा। तुझ में है तबीयत खिज़र के पैदासार, तुझ में है तबीयत खिज़र के पैदासार। बहर में मिलता है सहारा तेरा। दोस्तों, फातिहा वगैरह पढ़ लिया है और हाज़िरी भी दे ली है अल्हम्दुलिल्लाह। और अब हम आए नाश्ता करने के लिए, एक होटल में रुके हुए हैं। अब यहाँ से हम जा रहे हैं 2.5 दिन के झोपड़े में, और वो चीज़ भी आपको दिखाएंगे। फिर वहाँ से जाएंगे हम तारागढ़। 2.5 दिन के झोपड़े पे आ चुके हैं, जैसा कि आप देख सकते हो। यहाँ से देखने के बाद ज़्यादा यहाँ पर नहीं रुकेंगे और तारागढ़ जाने वाले हैं, जो कि तारागढ़ में पिछली दफ़ा नहीं गया था पैदल। तो वो चीज़ मैं आपको ज़्यादा एक्सप्लोर करने वाला हूँ। और यहाँ पर क्योंकि मैंने दिखा चुका है पहले, तो वो वक्त यहाँ पर मैं और नहीं गंवाने वाला। ठीक है, तो अभी हम तारागढ़ चढ़ने लगे हैं और काफ़ी ऊंचाई है। देखते हैं कैसा सफ़र होने वाला है। आ रहे हैं, अभी थोड़ा ही दूर चढ़े हैं और अभी और ऊंचाई चढ़ने वाले हैं। चलो, रास्ते में एक दरगाह है तो वहाँ पर फातिहा पढ़ लेते हैं। ऐसा अब ऊपर जिस तरह जाएंगे ना, तो वो बहुत काफ़ी ख़तरनाक होने वाली है। और अब यहीं से आप देख सकते हो कि पूरी अजमेर सिटी दिख रही है, देख सकते हो पीछे। ये रहा आपका सामने अना सागर और इस तरफ पूरा शहर अजमेर।
जिस तरह ऊपर चढ़ते जाएंगे तो खूबसूरती और निखरती जाएगी इस चीज़ में। और इस घर के पीछे दरगाह हुज़ूर ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह ऊपर से काफ़ी प्यारा और दिखेगा। सामने आपके बुलंद गेट दिख रहा है। रास्ता ये जा रहा है, इधर एक दरगाह और है। रास्ते में कई सारे दरगाह तो मिलते ही रहेंगे। बाकी मौसम तो काफ़ी अच्छा है और धूप बहुत ज़्यादा है नहीं, लेकिन उमस, इधर बारिश हुई है, मौसम भी बारिश वाला है तो उमस बहुत ज़्यादा है, इस वजह से गर्मी काफ़ी लग रही है। ओवरऑल ठीक है, जैसा भी है मैनेज करना पड़ेगा। चलते हैं, अपने सफ़र को कंटिन्यू करेंगे। पिछली दफ़ा जो चीज़ें अधूरी रह गई थी, मतलब मैं उधर से गाड़ी से चला गया था तो कोई ख़ास चीज़ें एक्सप्लोर नहीं कर सकता था, और ये है कि मज़ार वगैरह पर जा गया था, वहाँ पर काफ़ी चीज़ें एक्सप्लोर की थी। लेकिन इस तरफ से जाते हुए अलग थोड़ा वो एडवेंचर मिलेगा। आप इधर से देख सकते हो पूरा। जब से मैं यूट्यूब पे आया हूँ ना, जब से मैं पहाड़ी तो ट्रैक कर रहा हूँ, तो इस वजह से मुझे इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी इंशाअल्लाह। और क्योंकि यार हाजी मलंग जैसे पहाड़ हम कवर कर लिए तो ये भी तो इंशाअल्लाह कोई दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों इधर से देख सकते हो आप, 2.5 दिन का झोपड़ा कितना साफ दिख रहा है, काफ़ी प्यारा माशाल्लाह। दोस्तों देख सकते हो दरगाह हुज़ूर ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह ऊपर से बहुत ही प्यारा दिख रहा है। और ये पूरा शहर अजमेर, इस तरफ अन्ना सागर, काफ़ी प्यारा व्यू है माशाल्लाह। एक बात तो है, आप जहाँ भी जितने भी पहाड़ जहाँ के देखोगे सबकी ख़ासियत अलग अलग है यार। मुंबई के जितने पहाड़ हैं उनकी ख़ासियत अलग है, उनकी तासीर अलग है, और यहाँ की जो पहाड़ हैं इनकी ख़ासियत अलग है, इनकी तासीर अलग है। यहाँ के रंग भी अलग हैं। तो इन पहाड़ों पर जो दरख्त भी हैं वो कांटेदार हैं, कश्मीर के जो हैं दरख्त जितने हैं वो फलदार हैं, मुंबई के पत्थर हैं। और जैसा चढ़ाई हाजी मलंग वगैरह में आपको मिलती है, उस तरह की चढ़ाई यहाँ पर नहीं है। शुरू में आप थोड़ा सा चढ़ेंगे पहाड़, उसके बाद में आपको प्लेन मिलेगी पहाड़ पे ही। और अब मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा चढ़ाई होगी। सिर्फ 5 रुपए है। इस तारीख को गले में डालने से बहुत खैर बरकत होती है। इस तारीख को दुकान मकान में रखने से कारोबार में तरक्की होती है। अच्छी खासी लग रही है। ओ भाई, अब एहसास हो रहा है थोड़ी गर्मी का। कोई बात नहीं यार, थोड़ा रेस्ट करते हैं, उसके बाद फिर चढ़ाई स्टार्ट करेंगे। कैसी आवाज़ आ रही है भाई? कैसी आवाज़ आती है ना? सुन, कैसी आवाज़? अच्छा, कौन सा चैनल है भाई? क्या नाम है? निज़ामी ट्रैवल। सब सुन रहे हैं, सब घोड़े की आवाज़ आ रही है। आ रही है आवाज़? पानी की आ रही है। पानी की आ रही है। ऐसा लगा समझ। अच्छा, नहीं यार ऐसी कोई आवाज़ नहीं आती। आ रही है। हैं? पूरा आवाज आ रही है, पूरी आवाज आ रही है। अरे है, ऐसी कोई आवाज़ नहीं। हाँ, कोई आवाज़ ना है भाई, कोई आवाज़ ना है। कैसा वो देखो, तो हमारा दिल धड़कता है ना, दिमाग में वो चीज़ होती है। अभी आप ऐसे खड़े होके दोनों कान बंद कर लो तो भी आपको सन्नाटा दिखाई देगा वैसा। वो आवाज नहीं आएगा, टक टक, एकदम पूरा घोड़ा का आवाज है एकदम। पता नहीं भाई, मुझे तो ना आ रही।
सबको घोड़े की आवाज़ आ रही है, पानी की आवाज़ आ रही है। एक दफ़ा और देखते हैं भाई, कैसा कान बंद करके चलेंगे ना। ये पूरी ऐसी जगह है, किला है इधर साइड में, इधर पानी है, बावड़ी अच्छी खासी बावड़ी है। तो इधर आप कान लगाओगे, उस पर पत्थर पे रखे हुए तो लोग चलते हैं यार, टक टक की आवाज़ आती है, नॉर्मली आती है। भाई बोला मैं कि आवाज़ नहीं आ रही, और सबके सब कान खड़े हो गए हैं। भाई नहीं आ रही आवाज़ तो नहीं आ रही, उसमें क्या। भैया इनके तो आ रहा, तो थोड़ी तो आ रहा। चलो किले के ऊपर जाते हैं। किले की दीवार चारों तरफ से है, काफ़ी मोटी दीवार है, देख सकते हो। और इस तरफ राजाओं महाराजाओं का किला हो और उसमें बावड़ी ना हो, एक बावड़ी इधर भी है अंदर। इस किले की दीवारें लगभग चारों तरफ पहाड़ों से घिरी हुई हैं, लेकिन कैसा दीवारें टूट चुकी हैं, इस वजह से पता नहीं चल रहा। वरना काफ़ी मजबूत और काफ़ी दूर में इस किले की दीवारें हैं। ये सब पूरी दीवारें हैं, जितने भी पहाड़ों पे आप देख रहे हो, काफ़ी लंबे में बना हुआ है। बहुत बड़ी दीवार थी भाई, इस तरह का काम मानना पड़ेगा। तो दोस्तों ये रहेगा किला, किले का दरवाज़ा मेन, और उसके तरफ ये सब सारी दीवारें हैं। आप देख सकते हैं पूरा पहाड़ी पहाड़, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। इसके नीचे वो पहाड़ है जो रुका हुआ है ज़मीन से और पहाड़ के बीच में, और उसके बाद में घोड़े वगैरह की नाल वगैरह नीचे है। तो 2-3 अभी काफ़ी नीचे और जाना पड़ेगा। तो दोस्तों नीचे नहीं गया यार, उसको काफ़ी नीचे जाना था। फिर मैं सैयद मीरा हुसैन रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पर बैठा हुआ हूँ। अब यहीं से फिर वापस हम नीचे चले जाएंगे। तो भाई साहब अभी वापस से नीचे जाने के लिए हमने गाड़ी कर ली है, 50 रुपया भाड़ा है इसकी, इको गाड़ी है। तो अब यहाँ से हम भाई गाड़ी जा रहे हैं, और टाइम हमारा बच जाएगा, हम क्लास तक का इंशाल्लाह पहुँच जाएंगे।